हे भगवान, इस लड़की ने तो कमाल ही कर दिया। लगता है लड़कों को मार ही छोड़ेगी भला। इतना मेकअप कौन लगाता है। दरअसल साथियों, आज दीदी के भैया की शादी है और भैया अमेरिका में रहते हैं, तो भैया ने अमेरिका की लड़की से ही शादी कर ली, जो कि दिखने में एकदम अप्सरा थी साथियों। इसलिए भैया ने अपनी बहन से कहा, छोटी तू तो बहुत काली है, अगर तेरी भाभी तुझे ऐसे देखेगी तो वो मुझे बहुत बुरा भला सुनाए, इसलिए तू पहले ही अपना मेकअप कर ले, जिससे तू भी अपनी भाभी की तरह एकदम गोरी चिट्ठी दिखाई दे। साथियों, अब दीदी का मेकअप पूरा होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले सरस्वती लिख दो। तो लास्ट में छोटी ने तो अपनी भाभी को भी पीछे छोड़ दिया।